क्या हुआ भाई, कहाँ से आ रहा है? अरे भाई हॉस्पिटल गया था। क्यों? भाई मेरा भतीजा चल फिर नहीं पा रहा है। अरे बाप रे, क्या होगा उसको? पता नहीं यार भाई, कल ही पैदा हुआ है। यार आज मेरी मम्मी का बर्थडे, क्या गिफ्ट दूं? मेरे पापा का नंबर दे दे। और भाई क्या चल रहा है? सुनाता हूँ तुम्हें स्कूल की प्रेम कहानी। एक थी लड़की जो थी परसेंटेज की रानी। क्या बात, फिर क्या हुआ? फिर क्या, हमने पटा लिया और फेल हो गई महारानी। अबे ओए चप्पल निकालो क्या? अबे पागल है क्या, गली में आना है, मंदिर में थोड़ी ना, चप्पल पहन के ही आ जा।